अरे देखो बच्चों। अरे ये क्या, ये तो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है बच्चों। वाह। लेकिन बच्चों यहाँ मिनी ट्रैक्टर तो नहीं है और इसके पास में भी अरे एक और ट्रॉली है बच्चों, देखो यहाँ पर तो। लेकिन इसका ट्रैक्टर भी नहीं है बच्चों। और देखो एक और ट्रॉली। वाह। और देखो बच्चों एक यहाँ पर भी है ट्रॉली, तो इसका ट्रैक्टर भी नहीं है। और देखो बच्चों एक और ट्रॉली, इसका ट्रैक्टर भी नहीं है। अरे बच्चों देखो इन सभी ट्रॉलियों का तो यहाँ ट्रैक्टर भी नहीं है। और वैसे भी देखो ये बहुत सारी मिट्टी के पास आकर खड़ी हुई हैं ट्रॉलियाँ, लेकिन ट्रैक्टर ट्रैक्टर कहाँ है। अरे ट्रॉली के ऊपर देखो। अरे ये तो मिट्टी के चट्टान में एक गड्ढा है और देखो उस गड्ढे के अंदर खड़ा है बच्चों पंजाबी ट्रैक्टर। ओहो ये तो गड्ढे के अंदर खड़ा है। और देखो अरे ये क्या, इसी मिट्टी की चट्टान में एक और गड्ढा और उसके अंदर ओ आयसर ट्रैक्टर बच्चों, देखो ये भी गड्ढे के अंदर खड़ा है। और देखो बच्चों अरे यहाँ तो देखो एक और चट्टान में गड्ढा है और उसमें तो स्वराज ट्रैक्टर खड़ा है बच्चों। और देखो यहाँ पर अरे एक और गड्ढा और ये देखो उसमें जॉन डियर ट्रैक्टर बच्चों। और देखो और यहाँ पर भी अरे एक और चट्टान में गड्ढा, उसमें तो महिंद्रा ट्रैक्टर है बच्चों। देखो यहाँ तो गड्ढे बना लिए बच्चों चट्टान के अंदर और ये सभी ट्रैक्टर उनमें खड़े हुए हैं बच्चों गड्ढे के अंदर। अरे अरे महिंद्रा ट्रैक्टर बाहर निकलो, देखो तुम्हारी ट्रॉली भी बाहर खड़ी है, इसमें मिट्टी लेकर जानी है, तुमको याद है। चलो आ जाओ, बाहर आ जाओ इस गड्ढे से निकल के। अरे वाह वो बहुत बढ़िया, ये आ गया बच्चों ट्रैक्टर तो। देखो इस गड्ढे से निकल के जो कि चट्टान में बनाया है। कोई बात नहीं है बच्चों, इसकी ट्रॉली जोड़ेंगे और साथ में मिट्टी भी भरनी है। ये देखो बच्चों, वाह। अरे वाह वो देखो बच्चों ट्रॉली भर गई, लेके जाओ महिंद्रा ट्रैक्टर, लेके जाओ जाओ जाओ। अरे वाह महिंद्रा ट्रैक्टर तो बच्चों चट्टान से भी मिट्टी ले गया। अब देखो बच्चों जॉन डियर ट्रैक्टर को लाएंगे निकाल कर। अरे चलो चलो तुम्हें भी मिट्टी लेकर जानी है। यहाँ इस गड्ढे से बाहर निकलो, चट्टान के अंदर वाले गड्ढे से, और यहाँ पर खड़े हो जाओ बच्चों। इस ट्रैक्टर की भी ट्रॉली जोड़ेंगे, ये देखो। और इस ट्रॉली में बच्चों हमें मिट्टी भी भरना है यहीं से। ये देखो बच्चों, वाह ये देखो। अरे वाह वो देखो बच्चों ये ट्रैक्टर भी जा रहा है। अरे जाओ लेके, ओ बहुत बढ़िया बच्चों। इस वाली ट्रॉली का ट्रैक्टर ये देखो, ये रहा चट्टान के अंदर गड्ढे में स्वराज ट्रैक्टर। अरे चलो चलो बाहर निकल के आ जाओ स्वराज ट्रैक्टर, आ जाओ बाहर यहीं पर। बहुत बढ़िया बच्चों, इस ट्रैक्टर की भी ट्रॉली जोड़ेंगे और ये भी मिट्टी लेकर जाएगा इसी चट्टान पे से। वाह ये देखो बच्चों, अरे वाह वो देखो बच्चों ये भर गई ट्रॉली। चलो जाओ स्वराज ट्रैक्टर जाओ लेके। अरे वाह गया बच्चों स्वराज ट्रैक्टर भी। देखो बच्चों एक और ट्रॉली खड़ी है ना, और इसका ट्रैक्टर भी देखो ये रहा, ये भी चट्टान के अंदर बने गड्ढे में खड़ा है। अरे बाहर आ जाओ तुम भी निकल कर, यहाँ पर देखो तुम्हारी ट्रॉली भी बाहर खड़ी है। देखो बच्चों हम इस ट्रॉली को जोड़ेंगे। अरे वाह, और बच्चों इसमें मिट्टी भर देंगे। ये देखो बच्चों, वाह ये देखो। अरे वाह वो देखो बच्चों ये भर गई ट्रॉली। चलो मिनी ट्रैक्टर तुम भी लेके जाओ जाओ लेके। अरे वाह बच्चों एक और ट्रैक्टर चला गया, एक ये ट्रॉली खड़ी है। और देखो चट्टान के अंदर बने गड्ढे में ये रहा बच्चों पंजाबी ट्रैक्टर खड़ा है। अरे पंजाबी ट्रैक्टर बाहर निकल के आ जाओ बाहर, क्योंकि तुम्हारी ट्रॉली भी बाहर है ना, यहीं पर खड़ी हो जाओ। चलो बच्चों इस वाले ट्रैक्टर की भी ट्रॉली जोड़ के इसमें मिट्टी भरेंगे बच्चों। ये देखो, वाह ये देखो बच्चों। अरे वाह ओ ये भर गई बच्चों ट्रॉली। चलो अरे पंजाबी ट्रैक्टर लेके जाओ, तुम्हारी ट्रॉली भर गई। चलो जाओ लेके जाओ जाओ।
ओह वाह, गया बच्चों ट्रैक्टर। ओहो देखो बच्चों, बने हुए इन सभी गड्ढों में से देखो ट्रैक्टर निकल कर चले गए बच्चों। मजा आ गया बच्चों। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय बाय।